अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कुछ दिन पहले मुझे एक भाई का कमेंट आया था। उन्होंने कहा था हमें ना फ़ोन को ओपन करने का तरीकाकार बताएं। किसी भी कंपनी का फ़ोन हो उसकी बैग को कैसे ओपन किया जाता है, इस पे एक डिटेल वीडियो बनाएं। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैंने आपको डिटेल से बताना है, अगर आपके पास किसी भी कंपनी का फ़ोन आ जाता है उसको आप कैसे जज कर सकते हैं कि ये किस तरह से ओपन होगा। फ्रंट वाली साइड से ओपन होगा, बैक वाली साइड से ओपन होगा, और अगर बैक से ओपन होगा तो किस तरह से ओपन होगा। तो वीडियो को आपने लाजमी एंड तक देखना है ताकि आपको अच्छे से समझ आ सके। अगर तो आपको मोबाइल रिपेयरिंग का काम आता है फिर आप मेरी वीडियो ना देखिएगा, आप स्किप कर दीजिएगा। अगर आपको मोबाइल रिपेयरिंग का काम नहीं आता या आप सीख रहे हैं तो आपके लिए ये यूजफुल वीडियो होगी। इंशाल्लाह आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा। आप अगर मोबाइल रिपेयरिंग का काम करना चाहते हैं, आपके पास मोबाइल आता है, आप उसको कैसे जज कर सकते हैं कि ये फ्रंट साइड से ओपन होगा या बैक साइड से। अक्सर जो भाई होते हैं बैक साइड वाले फ़ोन को फ्रंट वाली साइड पे जज कर रहे होते हैं, और फ्रंट वाली साइड पे जो ओपन होता है उसको बैक वाली साइड से जज कर रहे होते हैं कि ये बैक वाली साइड से ओपन होगा। तो इंशाल्लाह मैंने आज की वीडियो में आपको डिटेल बताना है कि आप कैसे जज कर सकते हैं कि ये फ़ोन कहाँ से ओपन होगा और किस तरह से ये ओपन होगा। एक या दो फ़ोन मैं आपको ओपन भी करके दिखाऊंगा, इंशाल्लाह अच्छे से समझाऊंगा ताकि आपको अच्छे से समझ लग सके। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक किया करें, शेयर किया करें, और कमेंट सेक्शन में अपना कमेंट दे के अपनी राय का इजहार लाजमी किया करें। दोस्तों अगर आपको वीडियो में कुछ भी बुरा लगता है, मतलब कि कुछ गलत आपको लगता है कि ये गलत यहाँ पे हो रहा है, तो आप उस गलती को भी हाईलाइट किया करें हमारी। अगर आपको कुछ अच्छा लगता है तो उस पर भी आप कमेंट किया करें। कमेंट करने से दोस्तों ये होता है कि अगर हमने कोई गलती की होती है तो हम उसको वीडियो में कवर करने की कोशिश करते हैं, और अगर हमने गलती नहीं की होती तब भी आप कमेंट करते हैं तो हमारी हौसला अफजाई होती है। और दोस्तों इसके अलावा हमें कमेंट से ये भी मालूम होता है कि आपको किस चीज़ की ज़रूरत है। मतलब कि अगर आपको कोई फॉल्ट तंग कर रहा है या आपको फॉल्ट की समझ नहीं आ रही, या इसके अलावा आपने कुछ और सीखना है, तो आप हमें कमेंट में बताया करें। तो हमें पता चलता है कि आपकी ये डिमांड हमारे आगे आई है, तो हम कोशिश करते हैं कि उसी के मतलब आपको वीडियो बना के अपलोड करें ताकि आपको उस चीज़ का इल्म हो सके। तो दोस्तों चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले करते हैं बात आईफोन की। इस वक्त दोस्तों जो अरूज पे सिस्टम जा रहे हैं उनमें एक आईफोन है और एक है एंड्रॉयड सिस्टम। तो सबसे पहले आईफोन को ले लेते हैं हम दोस्तों। इसको ओपन करना है, ठीक है ना। अब इसको ओपन कैसे करते हैं, इसको हमेशा आप फ्रंट वाली साइड से ओपन करते हैं। आईफोन जब भी ओपन होता है फ्रंट वाली साइड से ओपन होता है, और वो कैसे होता है इस पे मैंने कुछ वीडियो बनाई हुई है, वो आप देख सकते हैं। तो आईफोन को आप बैक से ओपन नहीं कर सकते। हाँ कुछ मॉडल थे जो फर्स्ट में आए थे, आईफोन 4 या 4S, उसके अलावा ऐसे कोई मॉडल नहीं आए जो बैक से ओपन होते हों। तो आपने ये अपने ज़हन में बिठा लेना है कि आईफोन जब भी ओपन होगा वो फ्रंट वाली साइड से ओपन होगा। आपने पीछे वाली साइड से ओपन करने का रिस्क बिल्कुल नहीं लेना। ठीक है दोस्तों, आपको ये क्लियर हो गया। अब करते हैं बात किसी और फ़ोन की। आईफोन तो हो गया फ्रंट वाली साइड से ओपन, ठीक है ना। अब करते हैं बात इन फ़ोनों की, ये जो एंड्रॉयड फ़ोन पड़े हुए हैं, अब ये कैसे ओपन होते हैं। तो मैं आपको बारी बारी बताऊंगा कि आपने पहले सबसे पहले क्या चीज़ देखनी है और आपको कैसे आइडिया होगा। तो सबसे पहले दोस्तों ये देखिए मेरे सामने है एक मेट एंड लाइट मॉडल है, ये हवावे कंपनी का मॉडल है। तो अगर ये आपके पास फ़ोन आ जाता है, सबसे पहले आपने क्या चेक करना है, ये देखें जी, इस तरह से आपने पकड़ना है फ़ोन को, और नीचे वाली साइड पे आपने चेक करना है कि यहाँ पे पेज तो नहीं लगे हुए। ये देखें ये दो जो निशान है यहाँ पे पेज लगे होते हैं, ठीक है दोस्तों। फिलहाल इस फ़ोन को नहीं लगे, इसके उतरे हुए हैं, लेकिन यहाँ पे पेज लगे हुए हैं। अगर तो आपके इस जगह पे पेज लगे हुए, ठीक है, तो इसका मतलब है दोस्तों कि ये बैक वाली साइड से ओपन होगा, ठीक है। ये फ़ोन बैक वाली साइड से ओपन होगा, फ्रंट वाली साइड से ओपन नहीं होगा अगर तो यहाँ पे पेज लगे हुए। जिनके पेज लगे होते हैं वो हमेशा बैक वाली साइड से ही ओपन होते हैं, या आप अपने ज़हन में बिठा लीजिएगा। आईफोन जो है वो वाहिद है जो फ्रंट वाली साइड से ओपन होता है, बाकी एंड्रॉयड फ़ोन ज़्यादातर ये बैक से ही ओपन होते हैं। तो ये वाला आपको क्लियर हो गया। अब दूसरी बात करते हैं कि दूसरे नंबर पे कौन सी बैक आती है। ये देखें जी, ये J7 है। इस पे भी एक मुझे कमेंट आया था भाई कि J7 को कैसे ओपन किया जाता है। J सीरीज़ के जो मॉडल हैं आप उन पे भी एक वीडियो बनाएं, तो उसमें आपको ये भी कवर कर देता हूँ कि आपने इसको कैसे ओपन करना है। तो ये देखें दोस्तों, आपने इस तरह से चेक करना है। तो ये देखें ये पीछे वाली साइड पे एक क्लिप नज़र आ गया आपको। जब आपने इसको ओपन करना है, आपने सबसे पहले बैक को देखना है कि बैक किस तरह से लगी हुई है। अगर तो बैक ओपन हो रही है तो फिर आपने बैक से ही ओपन करना है, इसको फ्रंट वाली साइड से ओपन नहीं करना।
अच्छा दोस्तों, यहाँ पे अब कुछ भाई होते हैं जो इसका फ्रंट ओपन कर रहे होते हैं। ये पीछे वाली बैक ये वाला तो हमने कवर ओपन कर लिया। अब मिसाल के तौर पे इस फोन को हमने ओपन करना है रिपेयरिंग के लिए, वो कैसे ओपन करेंगे? अक्सर भाई होते हैं यहाँ से स्ट्रिप उतारते हैं, क्लिप उतारते हैं और इसको फ्रंट वाली साइड से ओपन करने लग जाते हैं। तो मैं आपको एक बात बता दूं, यहाँ आपने याद रखना है। ये देखें जी, ये पीछे हैं पेच, ठीक है ना, यहाँ पे पेच लगे होते हैं। इस फोन को इस टाइम नहीं लगे हुए, उतारे हुए हैं, लेकिन यहाँ पे पेच लगे होते हैं। ये आपने हमेशा अपने ध्यान में रखनी है बात कि जिसके पीछे बैक पे पेच लगे होते हैं ना जिस फोन के, वो हमेशा बैक साइड से ही ओपन होता है, फ्रंट वाली साइड से ओपन नहीं होता। क्योंकि जब मैं काम सीखता था मैंने भी बहुत ऐसे फ़ोन फ्रंट वाली साइड से ओपन किए थे, बाद में मुझे पता चला था कि ये बैक से ओपन होते हैं। तो ये वाला रिंग जो है ना, ये रिंग ये इसका उतरता होता है, ठीक है दोस्तों। उस पर वीडियो बनाई हुई है, वो आप देख सकते हैं कैसे इसको उतारना है। ये रिंग इसका ओपन होता है, इसने फ्रंट से ओपन नहीं होना। J7, J2, J3 और J, ये मतलब कि 5 जितने भी मॉडल हैं ये पीछे से ही ओपन होते हैं। अगर आपको पेच नज़र आ गए हैं, पीछे लगे हुए हैं पेच, तो इसका मतलब है कि इसके रिंग ने ओपन होना है यहाँ से, ठीक है दोस्तों। ये आपने हमेशा बात याद रखनी है। तो आपने फ्रंट वाली साइड पे कोई पंगा नहीं लेना ऐसा। माजरत अगर कोई ऐसा बुरा लफ्ज़ लगे, लेकिन समझाने में थोड़ा सा ना आसानी हो जाती है। तो ये देखें, अब हम करते हैं नए मॉडल की बात। ये है आज के दौर का मॉडल, ठीक है, सैमसंग। अब देखें, सबसे पहले जब भी आपने ओपन करना है, यहाँ पे देखना है कट तो नहीं है बैक में। इस टाइम आप देख सकते हैं कि इसमें कोई कट नहीं है, ठीक है। अक्सर भाई होते हैं कि ये नहीं देखते कि यार कट है भी है कि नहीं है, वहाँ पे एक्सरे मार के ट्यूजर मार के ख़राब कर देते हैं बैकें। तो ये देखें जी, इस मॉडल में फ़िलहाल कट नज़र नहीं आ रहा, बैक पे कट नज़र नहीं आ रहा, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे कट होता तो वो एक्सरे की मदद से ओपन होना था, इस पे कट नहीं है तो इसने इस तरह से ओपन होना है, ठीक है दोस्तों। ये होगा बैक से ही ओपन, लेकिन ये पूरे रिंग के साथ ओपन होगा, ठीक है दोस्तों। तो आपने ये बात हमेशा याद रखनी है कि अगर बैक के पीछे कट नहीं है तो यहाँ पे रिंग के नीचे कट होता है, ठीक है। ये देखें, ये कट है ना, यहाँ पे एंटर हो रहा है नाखून, तो इसका मतलब है कि इसका पूरा रिंग बाहर को आएगा। तो आपने दोस्तों इस तरह से फ़ोनों को जज करना है, जो भी आपके पास आता है आपने इस तरह से जज करना है। तो मैं अभी आपको ये वाला मॉडल दिखाता हूँ, सोनी का मॉडल है। अब देखें, इसके पीछे जो है ना बैक लगी है ना, इसके अंदर देखें कट है कि नहीं है। मैं अभी आपको क्लोज करके चेक करवाता हूँ थोड़ा सा, तो आप देखिएगा। ये देखें जी, ये कट है, ठीक है, आपको नज़र आ रहा है कट। यहाँ पे एक्सरे लग सकता है, इसका मतलब है कि इसकी बैक नहीं ओपन होना है यहाँ से, ठीक है ना। इस फ़ोन को ना हम फ्रंट से ओपन कर सकते हैं ना कड़े से कर सकते हैं, इसकी सिर्फ और सिर्फ बैक ओपन होनी है, फिर ये जाके ना रिपेयरिंग के लिए जो होता है ना मोबाइल है ओपन होगा। तो यहाँ पे कट लगा हुआ है, ठीक है दोस्तों। बैक के अंदर कट लगा हो तो वो बैक से ओपन होगा। तो ये देखिए, वन प्लस है, 70 मॉडल है इसका। तो इसमें भी देख लेते हैं ये कहाँ से ओपन होना है। तो आपने गौर से पहले देखना है। तो ये देखें जी, आपके सामने ये कट लगा हुआ है, ठीक है दोस्तों। कट लगा हुआ है ना आपके सामने, बैक के अंदर ये कट है, ये देखें जी, ये वाला, ठीक है। इसका मतलब है कि ये कट लगा हुआ है, तो यहाँ पे बैक के अंदर इसमें एक्सरे लगेगा, फिर इसकी बैक ओपन होगी। इसको भी हम फ्रंट और कड़े से ओपन नहीं कर सकते, इसकी बैक ओपन होगी। तो मैं भी आपको एक और मॉडल भी दिखाता हूँ, अभी इसको मैं आपको ओपन भी करके दिखाऊंगा, ठीक है दोस्तों। मैं नेक्स्ट फ़ोन का आपको रिव्यू करवा दूँ, उसके बाद इसको ओपन भी करके दिखाता हूँ। तो ये देखें दोस्तों, ये वीवो का S1 Pro है दोस्तों। इस फ़ोन के पीछे जो बैक लगी है, बैक और रिंग के दरमियान कट है, ठीक है, लेकिन इस फ़ोन ने यहाँ से ओपन नहीं होना, मतलब इसकी बैक से ओपन नहीं होगा, ये रिंग और बैक दोनों के साथ ओपन होगा। दोस्तों अक्सर मोबाइल होते हैं, मॉडल होते हैं जो ऐसे मसले आते हैं जिनमें, अब यहाँ पे मेरे पास ये पहले भी आए हुए हैं बहुत ज़्यादा, उसमें ऐसा होता है कि अक्सर भाई इसकी बैक उतार देते हैं, बैक ख़राब हो जाती है, पेंट फट जाता है। तो आपने पहले एहतियात करनी है, उनसे अच्छे से चेक करना है। ये देखिए, मैंने आपके सामने इसके रिंग के अंदर नाखून एंटर किया है। अगर आपको कन्फर्म नहीं हो रहा कि भाई इसने बैक से ओपन होना है या रिंग से ओपन होना है फ़ोन ने, तो दोस्तों आपने करना क्या है, आपने इसका जो रिंग है ना उसको थोड़ा सा नीचे करके इस तरह से चेक करना है। अगर तो मोबाइल का रिंग ओपन हो जाता है थोड़ा सा, तो फिर इसका मतलब है कि वो रिंग और बैक दोनों ही उतरेंगे। अगर वो आपको ओपन होने में थोड़ा सा जोर ले रहा है या मतलब को थोड़ा सा सख्त है, तो फिर आप समझ लें कि इसके रिंग के साथ पेच लगे हुए हैं, इसने बैक से ओपन होना है। तो ये देखिए, मैं आपको दिखा रहा हूँ कि इस तरह से अगर आपने चेक करना है ना, अगर आपको कंफर्म नहीं हो रहा कि ये बैक या रिंग ओपन होगा, तो आपने इस तरह से, ये देखें जी, अब ये मैंने इसको थोड़ा सा झटका दे रहा हूँ ना, इस तरह से आपने भी झटका दे के देखना है कि ये कितना ओपन हो रहा है। अगर थोड़ा सा ज़्यादा, हद से ज़्यादा ये ओपन हो गया, तो समझें इसके पीछे पेच नहीं लगे, इसने रिंग और बैक दोनों के साथ ओपन होना है।
अगर तो आपका वहाँ पे थोड़ा सा जोर ले रहा, यहाँ तक आके वो जोर ले रहा कि ये वो उतरने में बड़ा मसला कर रहा, तो फिर आप समझ लें कि इसके रिंग के साथ जो है ना वो पेच लगे हुए हैं। लेकिन थोड़ा सा अगर नीचे आ जाता है फिर इसका रिंग ही ओपन होगा। तो आप देख सकते हैं इसका रिंग और बैक दोनों ओपन हुए हैं, ठीक है। अक्सर भाई यहाँ पे बैक उतार देते हैं और बैक खराब हो जाती है, उसके बाद रिंग उतारते हैं। तो आपने ऐसी गलती नहीं करनी है, आपने फ़ोन को पहले जज करना है कि वो ओपन कैसे होगा। अच्छा, अगर आपको यहाँ पे भी नहीं मालूम होता ना, तो फिर आप इंटरनेट पे फ़ौरन उस फ़ोन का मॉडल लिखा करें, उसकी वीडियो आ जाती है, आपको खुद ही आइडिया हो जाएगा कि ये कैसे ओपन होगा। तो अभी मैं आपको ये वन प्लस दोबारा से मैंने पकड़ लिया है, अब मैं इसको ओपन करके दिखाता हूँ। ये देखिए आपके सामने कट आया था ना इसकी बैक में, अब मैं कट वाली जगह पे एक्सरे लगाता हूँ। मिसाल के तौर पे अगर आपके पास ऐसा फ़ोन आ जाता है तो आपने इसको ऐसे चेक करना है। तो ये देखें दोस्तों, आपके सामने है रिंग और बैक के दरमियान जो कट वाली जगह थी ना, जहाँ पे कट आया था, वहाँ पे मैंने इसका एक्सरे लगा दिया है। अब इसकी बैक को ओपन कर रहा हूँ, ठीक है। आपके सामने है, बैक को ओपन करके देखते हैं कि वाकई इसने बैक से ओपन होना था या फ्रंट से ओपन होना था। तो आपने इस तरह से इन फ़ोनों को जज करना है कि आप किस तरह से इस फ़ोन को ओपन कर सकते हैं। 2 से 3 मिनट उसको अच्छे से देखा करें, नुकसान नहीं करना कस्टमर का। सम टाइम होता है भाई जल्दबाजी में कुछ ना कुछ कर देते हैं, वो बाद में पता चलता है जी इसने फ्रंट से ओपन होना था या इसने रिंग से ओपन होना था, और जनाब ने जी इसकी बैक को ओपन कर दिया और ज़्यादा ही मसला हो गया, ठीक है। तो ये देखें आपके सामने मैंने इसकी बैक को ओपन कर लिया है, ठीक है, आपके सामने है कितनी आसानी से मैंने इसकी बैक को ओपन किया है, क्योंकि ये बैक से ही ओपन होना था। तो दोस्तों इस तरह से आपने फ़ोन को जज किया करना है। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो फिर आपने लाइक और शेयर लाजमी करना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।